हाय फ्रेंड। तो गाइज मेरे पास जो आज सैमसंग का B310 आया भाई, इसमें चार्जिंग कनेक्टर ख़राब है, यानी कि चार्जिंग जैक ख़राब है। वो तुम्हें लाइव चेंज करके दिखाएंगे भाई। कुछ बंदे बोल रहे थे कि भाई मैं घर से वीडियो उठा के गिरता हूँ। भाई मैं उठा के नहीं गिरता भाई, मेरी शॉप है भाई, दुकान है मेरी, और मैं खुद ही रिपेयरिंग करता हूँ। तो गाइज मैं तुम्हें लाइव जैक चेंज करके दिखाने वाला हूँ। तो गाइज बने रही वीडियो में लास्ट तक। ओके गाइज शुरू। तो गाइज ये पेस्ट मैं बताते हुए क्या क्या लगाने वाला हूँ। ये पेस्ट तो हमें चार्जिंग कनेक्टर निकालना है। तो अपना ये अपना जुगाड़ है भाई देसी, इसको इधर लगाते हैं। ये वजन है, वजन रख दिया हमने इसको। अपने SMD चालू करते हैं। तो गाइज SMD भी चालू हो चुकी है, देख सकते हो। इसमें आवाज़ आ रही होगी हल्की फुल्की भाई, देख लेना भाई जैसी भी आ रही है। फिलहाल तो मैंने माइक लगा रखा है छोटा जुगाड़ करके। अब इसको हिट करके चार्जिंग कनेक्टर को निकालेंगे हम इसमें से। कर रहा हूँ, लग जाएगी 10-15 मिनट। तो गाइस थोड़ी हीटिंग बढ़ानी पड़ेगी, हमारी ऊपर पंखा चल रहा है तो उसकी वजह से हीटिंग नहीं हो पा रही है पूरा जैक। हीटिंग बढ़ा देते हैं थोड़ी सी। देख सकते हैं भाई कैसी आवाज़ आती है हॉटगन से, देख लेना आप भाई जैसी भी आए। भाई नीचे की तरफ से भी देनी पड़ेगी हमें हीटिंग इस पर थोड़ी। गाइस ये देख सकते हो निकल गया और नीचे गिर गया भाई जैक। तो गाइस अभी हॉटगन मशीन बंद करते हैं और आयरन से करते हैं इसका काम। ये भाई पेस्ट, इस पर पेस्ट लगाएंगे। पहले सोल्डिंग करनी ना, अपने को सोल्डिंग करनी पड़ेगी इस पर भाई। गंदा हो रहा है ज़्यादा ही जैक की जो पिन होती हैं वे गंदी हो रही हैं। तो गाइस सोल्डिंग हो चुकी है। अब इसको क्लीन करके बस इसके ऊपर जैक लगाना ही है। क्लीन करने के लिए भाई हमारे पास पेट्रोल है, और ये भाई ये वीडियो में ब्रूस तो देखा होगा। तो आज हम इससे नहीं करेंगे साफ, आज इससे करेंगे भाई, नया आ चुका। तो गाइस पिन साफ हो चुकी हैं, आप देख सकते हो। हाँ
ले जी, आधे घंटे में चेक करके बताता हूँ, बता दूँ आधे घंटे में कितने में होगा। साइज से गाइज कोई कस्टमर आ चुका था। ठीक है, ये पेट्रोल है हमारा। अब हमें फिर दोबारा से पेस्ट लगाना है इस पर। हो चुका है भाई। चार्जिंग जैक निकाल लेते। ये भाई B310 का चार्जिंग जैक है। बिल्कुल ब्रांड नहीं हो भाई। तो इसे लगाने के लिए पहले इस पर सोल्डिंग करनी पड़ेगी। थोड़ा सा साफ कर लेते हैं हम इसे। तो गाइज कुछ आवाज़ आ रही होगी पंखे की, और मैंने पंखा चला रखा है भाई ऊपर, तो उससे ज़रा थोड़ा समझ ही रहोगे भाई तुम। फिर तो दिक्कत हो रही होगी थोड़ी बहुत भाई, झेल लेना आप। तो कई 7 मिनट की वीडियो बन चुकी है भाई अभी तक, पता नहीं कितना टाइम और लगने वाला है। तो गाइज मैं इस वीडियो का एडिट नहीं करूँगा, डायरेक्ट ऐसे ही घेर दूंगा जहाँ पे भी घेरनी है मुझे। वैसे फेसबुक पर घेरूँगा आज मैं इस वीडियो को भाई, यूट्यूब पे ही मेरा चैनल है। तो अभी हॉटगन चालू कर चुके हैं हम, अब ज़रा हिट हो जान देते हैं थोड़ी सी। तो गाइज जबकि पंखा बंद कर देते हैं थोड़ा। तो गाइज पंखा बंद हो चुका है, अब देखते हैं। देखो गाइस कमाल, देखो लग गया भाई, हो गई हिट हो चुकी है भाई। तो गाइज हमारा जैक चिपक चुका है भाई। अभी हॉटगन बंद कर देते हैं भाई ज़रा हम। अब ज़रा इस पर और सोल्डिंग कर देते हैं थोड़ी सी, उसके बाद तुम्हें चेक करके भी दिखाएंगे भाई, चेक करके दिखाएंगे पूरा। वैसे तो भाई बिना सोल्डिंग करो ही दिखा दूंगा मैं तुम्हें चेक करके, ये बहुत बढ़िया लग चुका है वैसे।
फिर भी थोड़ी सी सोल्डिंग कर देता हूँ भाई आयरन से। भाई जैक लग चुका है भाई। अब जरा तुम्हें चेक करके दिखाएंगे एक बार साफ करके। तो भाई रबड़ निकाल लेते हैं, डिस्प्ले की सेफ्टी के लेकर रहती है भाई। गाइस माइक उड़ चुका है इसका। तो गाइस बैटरी लगा के तुम्हें इसमें ये हम इसमें पिन लगाते हैं। अब तुम देख लेना भाई, चल गया भाई। अब किधर को फेक वीडियो होगी भाई, मुझे कमेंट करके बताना भाई फेक है क्या अभी भी। तो भाई अभी तो अपनी दुकान भी दिखा देता हूँ भाई, तुम्हें दुकान भी दिखा देता हूँ भाई। अभी देख सकते हो भाई, ये निकाल दिया। इस फ़ोन को तुम साइड में रखते हो, इसको बाद में बांध कर कस्टमर को दे देंगे भाई। तो भाई देख सकते हैं ये मेरा सेटअप है। देखो भाई ये मेरी दुकान है। कमेंट करके बताना भाई कैसी शॉप है मेरी। ओके गाइस, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक